अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करेंगे टोयोटा प्रियस के इंजन ऑयल के बारे में कि इसमें कौन सा ऑयल डालना चाहिए। ख़ासकर जब हमारी गाड़ी का इंजन वीक हो जाए और काफ़ी चल जाए, 2 लाख 2.5 लाख किलोमीटर चल जाए ऊपर, तो हमें कौन सा ऑयल यूज़ करना चाहिए और ऑयल कम कर रहा हो। तो सबसे पहले बात करते हैं न्यू इंजन की। देखिए, टोयोटा प्रियस है, न्यू इंजन है, तो इसमें जो ऑयल यूज़ करना है 0W20 या 5W30, मतलब 5 चीज़ आपने यूज़ करना है और 5,000 रुपये आपने इसको चेंज करना है। जैसे कंपनी 5 से 7,000 भी कहती है, आप 4 से 5,000 रुपये चेंज करेंगे, अच्छी लिमिट के लिए एक लाइफ आपकी बढ़ती रहेगी। फिर आता है कि सेमी इंजन हो या दरमियाना इंजन हो, फिर हम कौन सा ऑयल यूज़ करना चाहिए। लाख 1.5 लाख चल रहा हो, ऑयल अगर हमारी गाड़ी कम नहीं कर रही, थोड़ा बहुत मतलब 5,000 के बाद या 4,000 के बाद कैसे कम कर रही है, तो फिर आप इसमें 10-40 यूज़ कर सकते हैं। 10W40 ऑयल आप यूज़ करेंगे टोयोटा प्रियस में। बेहतरीन ऑयल है, टोयोटा ऑयल आता है इसमें, और 10W30 भी आता है, 10-30-20 में आता है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं टोयोटा प्रियस में। ठीक हो गया, ये दोनों ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं। गाड़ी लाख 1.5 लाख किलोमीटर चली है और आप इसको 3500 पे चेंज करा रहे हैं 4,000 में, तो ये ऑयल आप डाल सकते हैं। बेहतरीन ऑयल है, फ्यूल एफिशिएंसी भी ठीक रहेगी और इंजन ऑयल भी कम नहीं करेगा। इसके साथ आता है कि इंजन बिल्कुल वीक हो जाए, कॉफ़ी ऑयल कम कर रहा हो, प्लग शॉर्ट कर रहा हो, आप कह रहे यार मेरे गुजारा चलाना है, बस इंजन ऑयल डालते रहना है, तो आप चेक करें आपका ऑयल कितने किलोमीटर बाद कम हो रहा है। देखें, अगर ऑयल कम हो रहा है आपका 2500 पे या 3,000 पे, तो फिर आप इसमें टोयोटा का 2050 ग्रेड ऑयल यूज़ कर सकते हैं। लेकिन बेहतरीन काम यह कि इंजन ओवरऑल कराएं या इंजन चेंज कराएं। अगर वो नहीं करते फिर आप टोयोटा का अपना ऑयल यूज़ कर सकते हैं। 2050 ग्रेड ऑयल है ये, जो आप देख सकते हैं। ठीक है, 20-50 में आता है ये। SLCF पैटर्न, गैसोलीन एंड डीजल दोनों में यूज़ कर सकते हैं, डीजल के लिए भी और पेट्रोल के लिए भी। तो आप ये ऑयल इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप पहले चेक करें ऑयल कितने पे कम हो रहा है। अगर 2,000 पे कम हो रहा है तो आप ऐसे करें 2,000 पे ऑयल चेंज कर दिया करें, मतलब आधा लीटर कम हो रहा है। अगर 2500 पे कम हो रहा है तो फिर आप ऐसा करें कि इसका ऑयल 2500 पे चेंज कर दिया करें, या फिर अगर 1500 पे कम हो रहा है तो 1500 पे आधा लीटर डाल के आप 2,000 पे जाकर आप इसका ऑयल चेंज करा लें। ऑयल जो चेंज कराना है 2500-3,000 पे चेंज कराएं। इससे फ्यूल एफिशिएंसी भी ठीक रहेगी, फ्यूल एवरेज ठीक रहेगी, साथ ही इंजन का साउंड भी ठीक रहेगा, तो बेहतरीन है। कोई नहीं, कुछ लोग तो लाख 1.25 लाख गाड़ियों में भी चले हो तब ये ऑयल डालते हैं, तब भी कोई मसला नहीं। 5 गाड़ियाँ 80,000 चले तब भी लोग ये ऑयल यूज़ करते हैं, कोई मसला नहीं, लोग डालते रहते हैं। लेकिन थोड़ा ऑयल भारी होता है, जहरी बात 2050 ग्रेड है, जो पतला ऑयल है वो अलग चीज़ है। तो अगर इंजन वीक हो या कमज़ोर हो तो आप इसमें 20-50 यूज़ कर सकते हैं। अभी हम इसमें ऑयल डाला है, अभी स्टार्ट करके आपको चेक करते हैं। और जो ऑयल कैपेसिटी है टोयोटा प्रियस 2009 मॉडल की, वो आप 3.7 से 3.9 लीटर आप इसमें डाल सकते हैं ऑयल। ठीक है, 3.7 से 3.9 और 3.5 भी लोग डालते हैं। मैं स्टार्ट करके आपको इंजन की आवाज़ चेक करता हूँ। इंजन स्टार्ट हो चुका है। स्टार्ट में आपको इनकी यहाँ रेस रखे, आवाज़ चेक कराता हूँ। रेस किया था ये अभी इंजन स्टार्ट है, इंजन के बाद है। और ऑयल चेंज का तरीका है, मैं आपको चेक कराता हूँ। ये फ़िल्टर और नट है, नॉर्मली एक स्लाइज ये लगाकर आप इसका ऑयल चेंज कर सकते हैं। ठीक है, और फिल्टर जो लगाना है जेनुइन यूज़ करने हैं इसमें, ऑयल फिल्टर, एयर फिल्टर, AC फिल्टर आदमी जेनुइन यूज़ करने हैं। तो ये तरीका है इसका ऑयल चेक करने का, ऑयल चेंज करने का तरीका, और कौन सा ऑयल आपने यूज़ करना है।